हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो ये संडे का आफ्टरनून का वीडियो है और ये अभी देखिए हम लोग का सोफ़ा कवर, न्यू सोफ़ा कवर बनवाए हम लोग, खरीदे नहीं हैं। तो ये जो भैया बनाए थे वही लेके आए हैं। तो कवर लगा रहे हैं। तो ये जो पहले का कवर था ना, वो बहुत पुराना भी हो गया था, 5-6 साल हो गया था। तो अब सोचे कि इस बार थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। तो बस यही सोफ़ा कवर भी चेंज कर दिए और कुशन कवर भी चेंज कर दिए हैं। कुशन कवर तो एक ही दो अच्छा था, बाकी सब कोई फट गया था, किसी का ज़िप ख़राब हो गया था। तो इसीलिए अब सब इस बार दिवाली में चेंज कर दिए। बस इस रूम का पर्दा चेंज नहीं किए हैं। तो इस रूम का पर्दा भी इस रूम का पर्दा अब अगले साल चेंज करेंगे। बच्चे तो बहुत खुश है, बच्चे तो नए नए चीज़ देख के खुश होते हैं। तो देखिए कवर देख के वो लोग बहुत खुश हो गया कि कवर बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग भी बताइए कवर कैसा है। इस टाइम में तो मैं तो यहाँ पे थी नहीं, क्योंकि मैं जब ये भैया आए थे शायद 1 सवा 1 बज रहा था। तो उस समय मैं थोड़ा सा लेटी हुई थी, सर में दर्द हो रहा था, लेटी हुई थी। तो और 2 दिन से मैं कुछ वीडियो नहीं बनाई, क्योंकि परी की ना तबीयत ठीक नहीं है। देखिए परी भी लेटी हुई थी, तो उसको जब पता चला कि कवर लगाने अंकल आए हैं तो ये भी उठ के चली आई। तो 2 दिन से इसको फीवर है, डॉक्टर दिखाया, डॉक्टर बोला है कि तीसरे दिन में ठीक होगा। तो अब देखिए फेस्टिवल के टाइम में बच्चे अगर बीमार पड़ जाए ना तो अच्छा नहीं लगता है। तो अब देखिए अभी फीवर तो थोड़ा सा कम है, अभी सर्दी जुकाम इसको बहुत ज़्यादा हो गया है। फीवर अभी कम है। इसका फीवर रात को बढ़ जा रहा है, दिन में तो ठीक रहती है, रात को बढ़ जाता है फीवर। सिलाई कर क्या बात कर रहे हो? सिलाई करना आपको मैं काटना है। हाँ? तो मान लीजिए 500 रुपया तो ठीक से करिए, ऐसा मत करिए आप। अब आप बोल रहे 2 दिन मैं आपको भी मेरा 100 दे देता हूँ। सही से दे दीजिए, कर दीजिए। संडे के इवनिंग का वीडियो है, 7:30 या 8 o'clock हो रहा होगा। तो ये सब हम लोग बाहर का जो डेकोरेशन करना है वो अभी हम लोग कर लेंगे, कि ताकि कल के लिए हम लोग फ्री रहेंगे। कल ये सब काम नहीं करना पड़ेगा। कल बस सब पूजा वूजा का तैयारी करो, अपना खाना वाना बनाओ, बस यही सब काम रहेगा। तो बस यही सब कर रहे हैं। ये रंगोली लगा देंगे पेपर वाली, उसके बाद फिर कलर वाली भी रंगोली। इस बार मेरा मन नहीं था बनाने का। तो परी को मन है, परी बोल रही नहीं मम्मी बनाएंगे। तो उसके चक्कर में फिर मुझे ना वो मंगवाना पड़ा रंगोली का कलर। तो अभी देखिए ये अभी अच्छे से लगा देंगे। लगाने के बाद जो फ्लावर है, सब प्लास्टिक के फ्लावर है, वो सब भी लगाएंगे। तो अब बच्चे भी बाबू हेल्प कर रहा है, परी तो नहीं कर पा रही क्योंकि परी को फीवर हुआ है, खांसी भी हो रहा है। तो बस चुपचाप से खड़े होकर देख रही है। उसका भी मन कर रहा है लेकिन उसको करने को कुछ मिल नहीं रहा है। तो देखिए अब बस हम लोग अपने फ्लोर को सजा रहे हैं, अपने घर के सामने को पूरा अच्छे से सजा देंगे। और ये हम अपने घर के सामने गणेश जी का ये लगाए हैं और ये सब पूरा अच्छे से सब सजा देंगे। अच्छा लगता है, दिवाली आती है ना तो ये सब सजाना वजाना ये सब करना बहुत ही अच्छा लगता है। और स्पेशली बच्चे मतलब इस दिन का बहुत इंतज़ार करते हैं, क्योंकि अभी इन लोगों को आज कोई रोक टोक नहीं है। आज ये लोग अच्छे से सब मतलब हेल्प करता है, काम करता है। अभी इन लोगों की पढ़ाई से भी छुट्टी है। और ये देखिए हमारे लिफ्ट के बाहर भी हम लगा दिए, और ये लिफ्ट के ऊपर का जो है सीनरी है ये भी मैं ही लगाई हूँ। तो सब ये सब लगा दिए ना तो देखने में और सुंदर लगता है, अच्छा लगता है। और ये भी इसमें भी हम लोग माला चढ़ा दिए, माला पहना दिए, कृष्ण राधे का है।
अभी देखिए हमारा अच्छे से डेकोरेशन कर लिए हम लोग। और ये सब ये देखिए आर्टिफिशियल प्लांट है और ये फ्लावर है। और तो ये इसके नीचे ना ये वाला हमारा शू रैक है, इसमें हम लोग का जूता चप्पल ये सब रखते हैं। ये हमारा लिफ्ट है। और ये देखिए सब कितना अच्छा लग रहा है, सब डेकोरेशन कर दिए हैं। तो अब ये सब सारा डेकोरेशन हो गया। अब हम जा रहे हैं पूरी बनाएंगे। खीर बन गया है और सब्जी है मटर पनीर की, बस पूरी बनाना है। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग का वीडियो है, मतलब मंडे का है। और आज दिवाली, आप सभी को मेरे तरफ से हैप्पी दिवाली। और अभी सुबह का 7 बज रहा है। तो अब आज थोड़ा सा मेरे को उठने में लेट हो गया, मैं अभी थोड़ी देर पहले उठी हूँ। तो अभी चाय भी पीऊँगी, चाय वाय पीने के बाद फिर मैं काम में लगूँगी। तो अभी ये सब पहले सोफ़ा वोफ़ा ये सब ठीक कर लूँ। तो ऐसे तो सारा काम हो गया, बस आज पूजा का तैयारी करना है। पूजा का बर्तन वर्तन जो है वो सब धो के वो सब साफ़ सुथरा करके रखना है। तो अब चलिए मैं पहले सोफ़ा वोफ़ा ठीक कर लूँ, इसके बाद मैं चाय पीऊँगी। चाय वाय पीने के बाद फिर मैं घर के बाकी काम करूँगी। सीमा भी आ गई है, सीमा अपना काम कर रही है, बर्तन वर्तन धोने वोने का काम, वो सब काम वो अपना कर रही है। और मैं अपने इधर फटाफट कर दूँगी, तो फिर वो झाड़ू पोछा करके चली जाएगी। तो फिर दोबारा मुझे झाड़ू उड़ू पोछा ओछा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए फिर मैं फटाफट कर लेती हूँ। और उसके बाद फिर एक बार शाम को तो पूजा करने से पहले पूरे घर को साफ़ सुथरा करना पड़ेगा, झाड़ू लगाओ पोछा लगाओ सब करना पड़ेगा। तो अब चलिए फटाफट इधर का काम कर लेते हैं। और परी का तो फ़ीवर अभी पहले से ठीक है, लेकिन उसका खांसी कम नहीं हुआ है। फ़ीवर ठीक हो गया लेकिन खांसी कम नहीं हुआ है उसका। तो परी सोई हुई थी, तो अभी इसलिए बेड वेड ठीक नहीं कर पाई, तो मैं अभी बेड ठीक कर रही हूँ। तो अभी 8 बज रहे हैं, 8 नहीं बज रहे हैं, 7:30 या 7:40 हो रहा है। तो मैं अभी इधर का भी रूम, ये भी रूम ठीक कर दूँगी। और ऐसे तो अब ज़्यादा कुछ आप मतलब ज़्यादा कुछ ठीक ठाक करना नहीं है, कल रात को ही करके रखी थी। तो ये दोनों बेड ठीक करना है और वो उधर का सोफ़ा वोफ़ा ठीक करना था। बाकी सब साफ़ सुथरा ही है। तो ये सब दोनों रूम का बेड वेड फटाफट ठीक कर लेती हूँ। बेड वेड ठीक करने के बाद फिर मैं अब जाऊँगी नहाने, नहावा के पूजा वूजा करके फिर ब्रेकफास्ट करूँगी। ब्रेकफास्ट करने के बाद फिर मैं शाम के पूजा की तैयारी करके वो दिए हुए वो सब करके तैयारी वारी करके सब रख दूँगी ना। तो फिर शाम को थोड़ा सा आसान रहेगा पूजा करने में। पूजा करने में जितना टाइम नहीं लगता है, पूजा की तैयारी करने में उतनी टाइम लगती है। तो सारे पूजा की तैयारी करके मैं रख दूँगी। उसके बाद फिर लंच वंच बनाने का जो भी होगा वो सब करेंगे। अभी मैं अपने रूम में आ गई हूँ। तो पर्दे उर्दे सारे पर्दे उर्दे लग गए, जो नए पर्दे थे वो लग गया, कुशन कवर उवर लग गया। तो वो सब वीडियो नहीं बना पाई, क्योंकि जिस दिन लगाए ना, शनिवार के दिन लगाए थे, तो शनिवार को परी का बहुत ही ज़्यादा फीवर उवर था। तो इसीलिए अब वो उसका तबीयत ख़राब था, तो फिर वीडियो बनाने का मन नहीं किया, तो इसलिए मैं वीडियो बनाई नहीं। तो अभी वो ठीक है, पहले से बहुत ठीक है, फ़ीवर नहीं है लेकिन उसको खांसी है। तो मैं अपना ये रूम कर दूँ, ठीक कर दूँ। फिर अभी सीमा का बर्तन धोना हो गया, अभी झाड़ू पोछा करेगी, वो झाड़ू पोछा करके वो चली जाएगी।
तो मेरा भी अब बस ये रूम बाकी रह गया है, तो ये रूम ठीक कर दूँगी। ये रूम ठीक करने के बाद फिर मैं भी अपना नहा के पूजा वूजा करूँगी। अभी सब दिवाली का गिफ्ट उफ्ट भी लाए हैं, तो उसको भी गिफ्ट को भी सब निकाल के रखना है सबको देने के लिए, जिसको जिसको देना होता है ना। बिल्डिंग में भी हैं लोग, तो उनको भी देना होता है। बाहर के भी कुछ लोग हैं, फ्रेंड्स हैं, तो उनको भी देना पड़ता है। तो फिर वो गिफ्ट तो पैक वैक करके रखा हुआ है, बस उसको अंदर रखी हूँ, तो उसको निकालना है। तो अभी वो सब भी काम है, तो वो ब्रेकफास्ट करने के बाद वो सब काम करेंगे। तो पहले पूजा वूजा कर ले, ब्रेकफास्ट कर ले, फिर उसके बाद वो सब काम होगा। ओके फ्रेंड्स, अब मैं अपने वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। आई होप आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर फ्रेंड्स अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और मेरे चैनल पे जो नए हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय, और वंस अगेन आप लोगों को हैप्पी दिवाली। आप लोगों को सबकी हैप्पी दिवाली बहुत अच्छे से बीते, हैप्पी बीते। ओके फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय। मिलते हैं आप लोगों के साथ एक और नए वीडियो में।